ट्रैफिक पुलिस आज़ाद कश्मीर भिंबर, ये एक ओ जट्टा इश्क लड़ाना छोड़ दे, ब्रेक बेवफा है, रेस लाना छोड़ दे। नाजरीन, ये हमारे मोटरसाइकिलों की प्लेट नंबर हैं और इस वक्त पुलिस इस पर एक्शन करने जा रही है। यहाँ ASI अयूब साहब और उनके साथी कांस्टेबलान पुलिस के ट्रैफिक पुलिस मौजूद है और हम इस वक्त भिंबर के मकाम पे मौजूद हैं। ये गाड़ी किसकी है जी? जी हाँ भाई जी, किसकी? आपकी है? अच्छा अच्छा, हाँ जी, किसकी है? अच्छा, आप साथ बैठे हुए थे? ये सर इसकी है, ये चला रहा बंदा गाड़ी। जी बेटे, क्या नाम है आपका? से भागा हुआ है। अली रजा। कहाँ रहते हैं, कौन सी जगह है? हैं जी? बरनाला के रहने वाले हैं और इस वक्त ये स्टूडेंट हैं जी, गालिबन ये इस वक्त स्कूल से भी भागे हुए हैं और निकले हुए हैं कहीं गिफ्ट को सैर करने आए हैं गालिबन, और ये इन्हीं की प्लेट नंबर थी और इसलिए पुलिस का ये बड़ा दिलचस्प एक्शन है। और अगर यहाँ वालिदैन भी इस मामले पे तवज्जो दें और आला अफसरान भी इस मामले पे गौर व फिक्र करें कि पुलिस के लिए क्या क्या दिलचस्प सूरत हाल पैदा होती है, और नाजरीन के लिए ये मामला दिलचस्प भी है और इस लिहाज से भी बड़ा सूटेबल। ये हरन भी बता रहे हैं, हरन को स्पेशल किस्म के हरन लगाए गए हैं जो प्रेशर हरन है, जो कि बड़ी गाड़ियों में भी बहुत कम उन पे भी पाबंदी होती है कि बाज़ जगह वो इस्तेमाल नहीं कर सकते। हाँ जी, एक्सीडेंट का सबब बनते हैं, पुलिस का ये कहना है। और इस वक्त नाजरीन आप देख रहे हैं ये स्टूडेंट्स हैं और जी ये वो उतरी है और ये पुलिस ने उतारी है और ये दोनों स्टूडेंट्स हैं। और ये इस वक्त किस तरफ बाबा शादी शायद की तरफ गए थे आप लोग? नाजरीन, ये घर से स्कूल आए हैं जी, घर से स्कूल आए हैं और इस वक्त खाला के घर। ये कह रहे हैं जी ये अभी गए हैं थोड़ी देर पहले जी, तो ये फिर अभी वापस आ गए। हाँ जी, तो आपका नाम क्या था? हाँ जी, तैयबुल हसन। और अबू का क्या नाम है? कौन से स्कूल में पढ़ते हैं? कॉलेज में? डिग्री कॉलेज बरनाला के स्टूडेंट हैं। और ये इनके जो ये बता रहे हैं जी ये प्रेशर हरन है और इसका खासा जो है वो नुकसान होता है जब प्रॉब्लम क्रिएट करते हैं जब ये हरन चलाते हैं। लाइटें भी ले आगे अभी दसी है, इसी की हैं? नहीं, वो दूसरे मोटरसाइकिल से तारी हैं जो DIG साहब ने जो है ना वो बड़ी सख्ती से ऑर्डर किया हुआ है कि फ्लैश लाइट्स ये नाजरीन ये होता है कि फ्लैश लाइट से आने वाली जो फ्रंट से दूसरी तरफ से गाड़ी होती है उसकी आंखें चुंधिया जाती हैं और ये बहुत बड़े हादसे का सबब बनती है। ये भी पुलिस ने मुख्तलिफ सुबह के जो एक्शन किए हैं उसमें उतारी हैं। इसी पे मैं नाजरीन चौधरी फजल रहमान साहब आपसे इजाज़त चाहूँगा। अल्लाह हाफिज़।